Hello students, welcome to the second lecture of this lecture series on optical instruments in the course of basic instruments. Up to this we have discussed about in the unit 1 we discussed about basics of measurement and safety considerations, and in last lecture we started discussing about optical instruments. So in the previous lecture we discussed about what we are going to cover in this unit, and we just started discussing few basic properties of light like reflection, refraction and dispersion. And in previous class also we talked about lenses, different type of lenses. So these are basic components of this optical instruments. So today we are moving further, and we are discussing what are mirrors and how some basic properties of its, kitne tarah ke hote hai, all that things we will discuss, and eventually we will go into more sophisticated instruments. So on this slide you can see this cartoon. Here you see this is a plane mirror. So in plane mirror, if light falls there, so it will get reflected. So this is normal, and this is incident ray, and this is reflected ray. And from laws of reflection, this angle of incidence is equal to angle of reflection. This we have discussed in previous classes also. And here, if you see, this is an mirror, and this is an object, and here if you see it, so you'll see in the object in the mirror like this, it's look like this equal distance from the mirror. Jaise ki object mirror se jitna dur hai, image waise hi utna dur hai, since this is a plane mirror. So let me read about this some introductory text what is written on the screen. The mirrors are objects that can reflect light and form image. There are different types of mirrors. So up to this we are talking about plane mirror. So there are different types of mirror, including plane mirror, convex mirror, concave mirror, and their working principle differ based on their shape. जैसे उसका shape होगा, वैसे ही ये जो reflect करने का और image बनाने का काम है मिरर का, उसमें हम लोग कुछ डिफरेंसेस देखेंगे, और उसी प्रॉपर्टीज के बेसिस पे ये सारे डिफरेंट तरह के मिरर अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स में यूज होते हैं. तो हम लोग अभी थोड़ा बेसिक्स बिल्ड कर रहे हैं, सो दैट व्हेन वी डिस्कस सम एडवांस इंस्ट्रूमेंट्स वी कुड गेट द आइडिया अबाउट इट. व्हेन यू लुक इट्स कंपोनेंट, वी आर ऑलरेडी फैमिलियर विद दीज कंपोनेंट्स. सो प्लेन मिरर कैसा होता है, जैसे हम लोग रोजमर्रा लाइफ में जो हम लोग देखने के लिए अपने बेडरूम में या वॉशरूम में जो हम मिरर यूज करते हैं इन जनरल, सो दिस आर ऑल दीज आर प्लेन मिरर. प्लेन मिरर इज अ फ्लैट मिरर एंड दैट रिफ्लेक्ट्स लाइट इन स्ट्रेट लाइन एंड इट फॉर्म्स एन इमेज दैट इज वर्चुअल, अपराइट एंड ऑफ द सेम साइज एट द ऑब्जेक्ट. इफ यू लुक एट दिस, दिस इज द थिंग व्हाट इट सेज. The image appears to be behind the mirror at the same distance as the object from the mirror. This is what I was talking when I said look at this picture. So this is about mirrors. Mirrors are, in general we can put in three categories: plane mirror, convex mirror and concave mirror. जैसे कि हम लोगों ने जब lenses की बात की थी तो हमने कहा दो तरह के lens होते हैं, convex lens, concave lens, और उसमें फिर अलग अलग category में भी कुछ कुछ बातें की थी. So this is about mirrors, and if here we get more into the, जैसे पिछली स्लाइड में हमने प्लेन मिरर के बारे में बात किया, यहाँ हम लोग थोड़ा कॉन्वेक्स कॉनकेव मिरर हैं उनके बारे में समझने का कोशिश करेंगे. इन दिस स्लाइड वी आर गोइंग टू डिस्कस कॉनकेव मिरर्स एंड कॉन्वेक्स मिरर्स एंड हाउ दे फॉर्म इमेज, हाउ दे रिफ्लेक्ट लाइट, ऑल दैट थिंग्स वी आर गोइंग टू डिस्कस. And also we'll discuss where we use these type of mirrors and
why we use these type of mirror. So that things we are going to discuss in these slides. So let me first read it. I've written a lot of text on the slides. Actually, जब presentation हम लोग करते हैं तो इतना slide लिखना, slide पे इतना text लिखना अच्छा नहीं होता है. But here, for sake of completeness, when you see the video, you can get an basic material also. Since this is a part of a course for undergraduate students, so that is why I keep it. Keep that material on the slides. It looks useful whenever you are preparing for to write something, to write answers that is expected in a course actually. So a convex mirror is a mirror that curves outward and it reflects light outward away from the mirror. When the light rays parallel to the principal axis of a convex mirror strike the mirror, they reflect and diverge away from each other. The reflected rays appear to come from a virtual focal point behind the mirror, and the image formed by the convex mirror is always virtual, upright, and smaller than the object. Convex mirrors are commonly used in security cameras and side view mirrors of vehicle. So this is all about convex mirror, and if you look at this here, this is convex mirror. So you see, क्या ये curve है outward, बाहर की तरफ ये curve है, और यहाँ पे जब light गिरेगा तो it will reflect like this, like this, like this. तो क्या हो रहा है, ये यहाँ पे ये जो light यहाँ पे parallel पड़ रही थी ये diverge हो गया. This is diverge. So that is why it is called diverging mirror. If you remember when we were discussing lenses, so similar type of lenses were called convex lenses. और उनको हम लोग क्या कहते थे, ये converging lenses हैं. क्योंकि वहाँ पे क्या होता था, if light is not reflecting here, if it is reflecting, then it is going to be to focus somewhere at focal point. Parallel lines अगर lenses पे गिरती थी तो वो focal point पे कन्वर्ज हो जाती थी. दैट इज वाई इट वॉज कॉल्ड कन्वर्जिंग लेंस. जब हम लोग मिरर की बात करते हैं तो दिस इज डाइवर्जिंग मिरर, एंड द लाइट रेज फॉलिंग ऑन द सर्फेस आर गेटिंग डाइवर्ज. और ये ऐसा लगता है अगर हम इनको पीछे मिलाएं तो ये वर्चुअल फोकल पॉइंट से आती हुई प्रतीत होती हैं, जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है. The reflected rays appear to come from virtual focal point behind the mirror, and the image formed by the convex mirror is always virtual, upright, and smaller than the object. So, अब ये मिरर कहाँ यूज होते हैं, यहाँ भी बता रहे हैं कि जो सिक्योरिटी कैमराज है या जिसमें हमको जो व्हीकल में हम लोग साइड में देखते हैं, जिससे पीछे का व्यू देखने के लिए देखते हैं, तब हम लोग ये मिरर यूज करते हैं. ओके, so this is about convex mirrors. Now यहाँ पे भी देखते हैं, ये दूसरा कार्टून है, ये this is the mirror, and if you complete this circle, जब जैसा कि इसका जो एक सर्किल का, एक स्फीयर का, ऐसे कहें कि ये आर्क जैसा है, अगर हम उसको पूरा कंप्लीट करें तो हमको एक स्फीयर मिल रहा है, सर्किल मिल रहा है, जैसे हम इसको देखना चाहें. सो सेंटर, इसका जो सेंटर है, यही सेंटर ऑफ कर्वेचर है इसका, जो इसका कर्वेचर है इसे हमको पता चलेगा. और दिस इज अपर्चर, दिस इज द रेडियस ऑफ कर्वेचर, एंड दिस इज कॉल्ड प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, यहाँ पे कुछ टर्म्स ये सब आए थे तो हम इनको यहाँ पे विजुअलाइज कर सकते हैं कि ये सब क्या है. लेट अस रीड अबाउट कॉनकेव मिरर आल्सो. कॉनकेव मिरर इज अ मिरर दैट कर्व्स इनवर्ड and it reflects light inward toward a focal point. When light rays parallel to the principal axis of a concave mirror strike the mirror, they converge and meet at the focal point, forming a real image. ये कैसा image बना रहा था? Virtual image, और this is forming a real image. The distance between the mirror and the focal point is half the radius of curvature of the mirror. Okay, so the position and the size of image formed by the concave mirror
depend upon the distance of the object from the mirror and the focal length of the mirror. Concave mirrors are used in telescopes, headlights and semi mirrors. ठीक है, तो ये देखो, ये है concave mirror. यहां पे अगर हम लोग देखें, this is concave mirror. ये क्या है? Curved inward. और इस पे अगर हम parallel light डालते हैं तो ये कन्वर्ज कर देता है और एक फोकल पॉइंट है यहां पे, जहां पे ये आके मिलती हैं. इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं? कन्वर्जिंग मिरर कहते हैं. लेंस के केस में अपोजिट था, कॉन्वेक्स तो कह रहे थे कन्वर्जिंग लेंस, कॉनकेव कह रहे थे डाइवर्जिंग लेंस. जब हम लोग इनको मिरर की तरह देखते हैं तो ये अपोजिट हो गया. कॉन्वेक्स इज ए डाइवर्जिंग मिरर एंड कॉनकेव इज ए कन्वर्जिंग मिरर. और यहां पे ये इसका इसका कुछ ऐसे पिक्चर देख सकते हैं. So, यहां पे भी ऐसे ही सेंटर ऑफ कर्वेचर, रेडियस ऑफ कर्वेचर, दिस इज हाउ वी डिफाइन प्रिंसिपल एक्सिस. और ये जो मिरर होते हैं ये कहां यूज होते हैं? टेलीस्कोप में यूज होते हैं, हेडलाइट में यूज होते हैं, सेविंग मिरर, दाढ़ी बनाने के लिए जो शीशा यूज किया जाता है जैसे कि हम थोड़ा ज्यादा देख सके डिटेल में चीजों को, इसलिए यहां पे यूज करते हैं. टेलीस्कोप में भी यही कि अगर कहीं से लाइट आ रही तो एक जगह फोकस हो जाएगी तो हम उसको देख पाएंगे. हम लोग टेलीस्कोप वगैरह इस यूनिट में आगे डिटेल में पढ़ेंगे. सो दिस इज अबाउट मिरर्स, मिरर कैसे होते हैं और मिरर का क्या वर्किंग प्रिंसिपल है. थोड़ा सा हमने इस पे बात किया, प्लेन मिरर, कॉन्वेक्स मिरर और कॉनकेव मिरर कैसे इमेज बनाते हैं, अगर इस पे लाइट रेज गिरती हैं तो उनके साथ क्या होता है, दैट थिंग्स वी डिस्कस हियर. एंड नाउ लेट अस ट्राई टू टच वन मोर पार्ट. जैसे हम लोगों ने सबसे पहले लाइट की तीन प्रॉपर्टीज पढ़ी, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन एंड डिस्पर्सन. तो उसी के करस्पॉन्डिंग हम कुछ कुछ बेसिक कंपोनेंट देख रहे हैं. जैसे हमने लेंसेज देखा, लेंसेज आर बेसिकली बेस्ड ऑन रिफ्रैक्शन. देन वी टॉक्ड अबाउट मिरर्स, मिरर्स आर बेसिकली बेस्ड ऑन रिफ्लेक्शन. नाउ लेट अस टॉक अबाउट डिस्पर्सन. डिस्पर्सन के लिए हम लोग क्या देखते हैं? प्रिज्म देखते हैं, प्रिज्म देखते हैं. और तो हम लोग थोड़ा प्रिज्म के बारे में भी बेसिक अंडरस्टैंडिंग देखेंगे, कितने तरह के प्रिज्म होते हैं इनको भी समझेंगे. और ये आज का हम लोग टारगेट कर रहे हैं. यहाँ पे थोड़ा कुछ मिरर के बारे में और बात लिखा हुआ है, इसको भी पढ़ लेते हैं. कोई नया बात नहीं है, जो भी हमने रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ा है वही सब कुछ कुछ लिखा हुआ है. तो द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बाई मिरर इज गवर्न बाई लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन. And the laws of reflection state the angle of incidence is equal to the angle of reflection. These law apply to all type of mirrors and ensure that image from the mirror is the true reflection of the object. ठीक है? And the working of mirrors and their ability to reflect light to form image have various application in optics and everyday life, such as mirrors, telescopes, cameras and prismoscope. ये सब जो चीजें हैं, प्रिज्म स्कोप क्या होता है, ये कभी जहां हम लोग कहीं युद्ध पोत है या कोई ऐसी जगह जहां हम जाके देखना नहीं चाहते तो वहां पे कुछ ऐसे यूज करते हैं. यहां सब ये सब मिरर्स यूज होते हैं. वी विल गो इनटू मोर डिटेल इन कमिंग लेक्चर्स. यहां पे थोड़ा सा और हमने कुछ एडिशनल चीजें लिखी हैं कि ये कॉन्वेक्स मिरर डेली लाइफ में कहां यूज होते हैं. माइक्रोस्कोप में यूज होते हैं, कैमरा लेंसेज में ये यूज होते हैं, प्रोजेक्टर्स में यूज होते हैं, मैग्नीफाइंग लेंसेज में और टेलीस्कोप में. यहाँ सब जगह ये कॉन्वेक्स लेंसेज यूज होते हैं. और जो कॉनकेव मिरर्स हैं, लेंसेज बोल रहा हूँ मैं, दिस इज अबाउट एक्चुअली लेंसेज. एंड जो मिरर्स हैं, कॉनकेव मिरर्स, ये टॉर्च, सर्च लाइट, हेडलाइट, व्हीकल टू गेट पैरेलल बीम ऑफ लाइट, ये सब जगह कॉनकेव मिरर्स यूज होते हैं. तो कॉन्वेक्स लेंस, प्रीवियस में हम लोग जो लेंसेज की बात कर रहे थे, लेंसेज और मिरर में एक बेसिक डिफरेंस हमने बात किया कि वही जो कन्वर्जिंग लेंस है वही अगर कॉन्वेक्स मिरर है तो वो डाइवर्जिंग मिरर हो जाता है. सो दैट प्रॉपर्टीज यू गेट यूटिलाइज. कहां हम लोग लेंस यूज कर रहे हैं, कहां हम लोग मिरर यूज कर रहे हैं, उसी के बेसिस पे ये सब चीजें आती हैं. तो जैसे हमने बोला कि लास्ट टाइम कि हम तीन प्रॉपर्टीज बेसिकली डिस्कस कर रहे थे, उनके साथ साथ कुछ जो बेसिक कंपोनेंट्स हैं ऑप्टिक्स के वो हम डिस्कस कर रहे हैं. तो लेट अस कम टू दिस प्रिज्म. प्रिज्म क्या होते हैं और ये कैसे काम करते हैं, इनके क्या प्रिंसिपल है और कहाँ कहाँ यूज होते हैं, इसको हम थोड़ा एक ओवरव्यू लेंगे. और
फिर हम आगे की कुछ इंस्ट्रूमेंट्स, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की बात करेंगे जहां ये सब एज ए कंपोनेंट भी होते हैं. सो लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड अबाउट प्रिज्म्स. थोड़ा बेसिक इंट्रोडक्शन पर्पज से हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं. तो प्रिज्म्स आर ट्रांसपेरेंट ऑप्टिकल एलिमेंट्स दैट कैन रिफ्रैक्ट एंड डिस्पर्स लाइट. तो यहां पे क्या होगा, जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो रिफ्रैक्शन होता है. तो जब भी हम कोई भी प्रिज्म बनाएंगे तो ग्लास का या कोई और जो भी मटेरियल का बना है, इट इज ट्रांसपेरेंट टू लाइट, तो रिफ्रैक्शन होगा. और उसके साथ साथ यहाँ पे क्या होता है, डिस्पर्शन होता है. सो जो उसके डिफरेंट कलर्स हैं लाइट में, ये सेपरेट हो जाते हैं और हमको एक स्पेक्ट्रम दिखता है. जैसे कि यहाँ पे अगर हम लोग देखें, एक ग्लास प्रिज्म है, यहाँ पे व्हाइट लाइट डाले और ये अलग अलग स्क्रीन पे हमको अलग अलग कलर से का स्पेक्ट्रम मिल गया. तो दे आर कॉमनली मेड ऑफ ग्लास आर प्लास्टिक एंड हैव ट्रायंगुलर शेप विद टू पैरेलल फेसेस कॉल्ड द बेस एंड द अपेक्स. ठीक है. व्हेन लाइट इंटर्स अ प्रिज्म एट अ एंगल, यहां पे देख रहे हैं ये नॉर्मल नहीं, एट एंगल, कुछ एंगल से निकल आ रहा है, तो इट रिफ्रैक्टेड टुवार्ड्स द बेस ऑफ द प्रिज्म एंड द डिस्पर्स इनटू इट्स कंपोनेंट कलर्स ड्यू टू डिफरेंट वेवलेंथ्स ऑफ लाइट हैविंग डिफरेंट इंडिसेस ऑफ रिफ्रैक्शन. जो रिफ्रैक्शन के लिए होता है एक पैरामीटर इंडेक्स ऑफ रिफ्रैक्शन इंडेक्स, ये अलग अलग वेवलेंथ के लिए अलग अलग होता है. तो इस वजह से हुआ क्या, जब ये इसमें आया तो इसका रिफ्रेक्शन हुआ और रिफ्रेक्शन में कितना एंगल मूव करेगा ये वेवलेंथ पे डिपेंडेंट था. तो जो लाइट थी, जो अलग अलग कंपोनेंट थे, वो सेपरेट हो गए. द अमाउंट ऑफ रिफ्रैक्शन एंड डिस्पर्सन, रिफ्रैक्शन मतलब कितना मूव करेगा और कैसे ये सेपरेट होगा, ये किस किस चीज पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है एंगल ऑफ इंसिडेंस पे और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ द प्रिज्म. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है प्रिज्म का, ये दो चीज हैं, ये डिसाइड करते हैं कितना रिफ्रैक्शन होगा और कितना डिस्पर्शन होगा. ठीक है. फिर थोड़ा सा ये हो गया एक बेसिक इंट्रोडक्शन अबाउट प्रिज्म की प्रिज्म में होता क्या है. अब हम लोग थोड़ा सा ये बात करते हैं कि ये यूज कहाँ कहाँ होते हैं, कहाँ कहाँ ऐसी चीजें हैं जहां पे इसकी जरूरत पड़ती है. तो प्रिंसिपल्स ऑफ प्रिज्म आर एसेंशियल इन स्पेक्ट्रोस्कोपी. स्पेक्ट्रोस्कोपी एक ब्रांच है और यहाँ पे हम बेसिकली स्पेक्ट्रम ऑब्जर्व करते हैं कोई भी मटेरियल से. ये हम ब्रांच के डिटेल में नहीं जा सकते, लेकिन हम जनरली मटेरियल को समझने के लिए ये स्पेक्ट्रोस्कोपी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. तो ये क्या होता है, इसमें हम लोग इंटरेक्शन स्टडी करते हैं लाइट और मैटर की, बीच में क्या इंटरेक्शन हो रहा है उससे हम कुछ जानते हैं. मैटर के बारे में जानना है अगर, तो हम उसके स्पेक्ट्रम से जान सकते हैं. कोई भी मटेरियल है, उस पर हमने लाइट डाला और उससे क्या स्पेक्ट्रम बना, उस स्पेक्ट्रम का अगर हम स्टडी करें तो हम उस मटेरियल के बारे में भी जान सकते हैं. तो स्पेक्ट्रोस्कोपी के डिटेल में हम लोग नहीं जा रहे हैं, लेकिन ये स्पेक्ट्रोस्कोपी में बड़ा इंपॉर्टेंट काम है हमको स्पेक्ट्रम देखना. और जहां पे हमको स्पेक्ट्रम देखना है, तो ये प्रिज्म कैन प्ले इंपॉर्टेंट रोल. आर द आइडिया ऑफ द प्रिज्म, द प्रिंसिपल ऑफ प्रिज्म इज इंपॉर्टेंट. मतलब डिस्पर्सन जो फिनोमेना है, ये जो इसका बेसिक फिजिक्स हम लोगों ने यहाँ डिस्कस किया ऊपर, ये इंपॉर्टेंट है. स्पेक्ट्रोस्कोपी इज यूज टू क्या, कहाँ यूज होता है ये, आइडेंटिफाई एंड एनालाइज द कंपोजिशन एंड द स्ट्रक्चर्स ऑफ मटीरियल. तो अगर हमको कोई मटेरियल का कंपोजिशन स्ट्रक्चर जाना है तो स्पेक्ट्रोस्कोपी करते हैं. स्पेक्ट्रोस्कोपी बहुत तरह का होता है, आप लोग हो सकता है अभी नाम सुने हो, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी, ट्रांसमिशन स्पेक्ट्रोस्कोपी, रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, बहुत सारा अलग अलग तरह का होता है और उससे हम मटेरियल के बारे में बहुत कुछ जानते हैं. हम उन सब डिटेल में नहीं जा रहे हैं क्योंकि हमारा जो कोर्स है ये बेसिकली बेसिक इंस्ट्रूमेंट को समझने का है. सो वी आर नॉट गोइंग टू डिटेल ऑफ द सब्जेक्ट्स, बट वी आर मोर फोकस्ड ऑन द इंस्ट्रूमेंट्स, अदर कंपोनेंट ऑफ द इंस्ट्रूमेंट्स. सो इट हैज मेनी एप्लीकेशन इन द फील्ड सच एज केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी. ये सब फील्ड में जो लोग काम करते हैं वहां पर ये सब प्रिंसिपल ऑफ प्रिज्म यूज होते हैं. तो प्रिज्म्स आर यूज इन स्पेक्ट्रोस्कोपी टू डिस्पर्स लाइट इनटू वेरियस कंपोनेंट वेवलेंथ एंड प्रोड्यूस ए स्पेक्ट्रम दैट कैन बी एनालाइज टू ऑब्टेन इंफॉर्मेशन अबाउट मटेरियल बीइंग स्टडीड. दैट इज
हाउ वी आर यूजिंग दिस प्रिंसिपल. तो ये प्रिंसिपल बहुत बेसिक है, बहुत फंडामेंटल है, लेकिन इसके एप्लीकेशन भी वैसे ही बहुत डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में है और बहुत कुछ ज्यादा जानकारी हम लोग इससे ला पाते हैं. ये अगर थोड़ा सा देखेंगे तो यहाँ पे ये फिनोमेना समझाया गया है कि रिफ्लेक्शन जो हो रहा है वो कैसे हो रहा है. सो दिस इज अ फेस वेयर लाइट फॉल्स. तो जब हम लोग कोई एंगल की बात करते हैं तो हमेशा उस सरफेस के जो नॉर्मल से उस रे का एंगल बन रहा होता है उस एंगल की बात होती है. व्हेनेवर वी टॉक अबाउट एंगल ऑफ इंसिडेंस, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, तो वो नॉर्मल के रिस्पेक्ट में एंगल होता है, ना कि इस फेस के रिस्पेक्ट में. फिर ये क्या हो गया, ये बेंडिंग हो गया और ये यहाँ पे एक रिफ्लेक्शन हुआ और एक दूसरा फेस यहाँ है, यहाँ पे रिफ्लेक्शन हुआ और ये लाइट का अलग अलग फेज सेपरेट हो जाएंगे यहाँ पे, अलग अलग वेवलेंथ, क्योंकि इस मटेरियल के अंदर उसकी वेलोसिटी अलग अलग है, या हम कहें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग वेवलेंथ के लिए अलग अलग है. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज डिपेंडेंट ऑन वेवलेंथ ऑफ द लाइट. इफ इट हैज एनी कंपोनेंट्स सो इट इज गोइंग टू शो एन स्पेक्ट्रम हियर. ठीक है, सो दिस इज सम बेसिक्स आइडिया अबाउट प्रिज्म एंड इट्स एप्लीकेशन इन डिफरेंट फील्ड. जो ये प्रिंसिपल हम लोग सीख रहे हैं ये कहाँ कहाँ अप्लाई होता है उसकी हम लोगों ने थोड़ी बात की. नाउ लेट अस कम टू मोर डिटेल. यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि प्रिज्म क्या काम करता है. एक थोड़ा सा यहाँ पे जो बात लिखी है ये एज इट इज यू कैन क्वेश्चन इट और यू कैन टेक इट. यहाँ पे थोड़ा एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन आता है कि ये जो ये कह रहे हैं मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ प्रिज्म यूज इन स्पेक्ट्रोस्कोपी इज डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग. अब ये डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग को प्रिज्म कह दिया. प्रिज्म में क्या फिनोमेना हो रहा है, ये हो रहा है डिस्पर्शन. प्रिज्म में हम लोग जो बात कर रहे हैं ये डिस्पर्शन फिनोमेना है और ये किस पे डिपेंड करता है कि रिफ्रैक्शन हुआ, अलग अलग वेवलेंथ के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग होता है, इस वजह से लाइट के कंस्टिट्यूएंट कलर्स सेपरेट हो गए, स्पेक्ट्रम बना इसमें. और जो ग्रेटिंग होता है ये थोड़ा सा अलग चीज है. ग्रेटिंग क्या है, इट कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ पैरेलल एंड क्लोजली स्पेस्ड लाइन. मतलब एक हम छोटा सा अगर एक ग्रेटिंग देखें उसमें बहुत सी लाइंस हैं, क्लोजली स्पेस्ड लाइंस हैं और वहाँ पे लाइट डालते हैं. तो यहाँ जो प्रोसेस होता है, जो फिनोमेना है बेसिकली, ये है डिफ्रैक्शन. और डिफ्रैक्शन इज नॉट सेम एज डिस्पर्शन. डिस्पर्शन और डिफ्रैक्शन में डिफरेंस है. तो इसको हम लोग ऐसे एज सच अगर प्रिज्म को हम डिस्पर्शन से कह रहे हैं तो ये नहीं कह सकते, लेकिन स्पेक्ट्रम दोनों में बन रहा है इस सेंस में हम उसको एक सिमिलरिटी देख सकते हैं. लेकिन बेसिक आइडिया, बेसिक प्रिंसिपल ऑफ लाइट, बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ लाइट इज बिट डिफरेंट हियर. लेकिन थोड़ा सा इनको अंदर से स्टडी करने का कोशिश करें, अगर हम डिफ्रैक्शन को डिटेल में समझें, डिस्पर्शन को समझें, तो फिर कुछ कुछ चीज़ें पाएंगे कि कैसे हो सकता है ये. तो ऐसे टर्मिनोलॉजीज, डिफरेंट टाइप ऑफ टर्मिनोलॉजीज आर देयर. सो समबडी मे कॉल इट दिस इज टाइप ऑफ प्रिज्म. ऐसे इन जनरल हम लोग ग्रेटिंग और प्रिज्म दोनों को अलग अलग कहते हैं. ग्रेटिंग जो है ये डिफ्रेक्शन पे बेस्ड है, प्रिज्म डिस्पर्शन पे बेस्ड है. ग्रेटिंग का अलग कंपोजिशन होता है, ग्रेटिंग कुछ अलग तरह से बनता है और ये प्रिज्म कुछ अलग होता है. बट ये ऐसे लिखा हुआ था तो हमने इसको चेंज नहीं किया, वी केप्ट इट लाइक दैट. सो इट कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ पैरेलल क्लोज स्पेस लाइन दैट एक्ट एज ए मल्टीपल पैरेलल सरफेस ऑफ लाइट टू डिफ्रैक्ट फ्रॉम. डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग प्रोड्यूस स्पेक्ट्रम that is much more intense than produced by single prism and have higher spectral resolution. तो जो grating होता है, अगर हमको कहीं spectrum बनाना है तो वहाँ पे हम prism भी use कर सकते हैं और grating भी use कर सकते हैं. और grating के साथ ये बताया कि ये थोड़ा सा इसका जो spectrum बनता है वो उसका intensity भी ज़्यादा होता है और इसका स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन भी अच्छा होता है. रिजोल्यूशन की बात अगर हम लोग कह रहे हैं तो ये क्या होता है, बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ को सेपरेट कर रहा है. अब कितना क्लोज वेवलेंथ को सेपरेट कर पाएगा इसके बेसिस पे स्पेक्ट्रम को हम स्पेक्ट्रम की क्वालिटी जज कर सकते हैं. रेजोल्यूशन कितना है, अगर मान लो हम सोडियम लाइट डालते हैं प्रिज्म पे तो सोडियम में एक डबलेट होता है, ये दो
बहुत क्लोज लाइन होती है, उसके बीच में 6 एंगस्ट्रॉम के आसपास का कुछ डिफरेंस होता है। तो अगर स्पेक्ट्रल रेजोल्यूशन आपके सिस्टम का बहुत अच्छा है तभी वो लाइन आपको अलग अलग दिखेंगी, नहीं तो वो एक ही साथ दिखेंगी। तो ये है स्पेक्ट्रल रेजोल्यूशन। और हम जब बहुत क्लोजली स्पेस्ड वेवलेंथ को सेपरेट करना चाहते हैं तो हम ऐसा इंस्ट्रूमेंट चाहते हैं जिसका रेजोल्यूशन ज्यादा हो। तो यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ भी है, द स्पेक्ट्रल रेजोल्यूशन इज एबिलिटी टू डिस्टिंग्विश बिटवीन क्लोजली स्पेस वेवलेंथ। ये कह रहा है ग्रेटिंग में थोड़ा सा अच्छा होता है, या इसका स्पेक्ट्रल रेजोल्यूशन बेटर होता है ग्रेटिंग का। तो अगर हमको स्पेक्ट्रम बनाना है तो हम ग्रेटिंग भी यूज कर सकते हैं और ग्रेटिंग कुड बी एन बेटर ऑप्शन। और चीज, तो हम जब स्पेक्ट्रम की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा ये जान लें कि क्या इंस्ट्रूमेंट होते हैं जहां पे हम स्पेक्ट्रम बना के देखते हैं। तो ये कह रहे स्पेक्ट्रोमीटर्स, स्पेक्ट्रोमीटर्स आर द इंस्ट्रूमेंट। ये कहाँ कहाँ यूज होते हैं और कैसे इसमें बनता है ये हम थोड़ा सा इसमें बात करेंगे। स्पेक्ट्रोमीटर्स विच आर इंस्ट्रूमेंट यूज टू मेजर स्पेक्ट्रा यूजुअली कंसिस्ट ऑफ एक लाइट सोर्स, ए कॉलीमीटर, ए प्रिज्म डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग एंड ए डिटेक्टर। इतना कुछ मिला के एक इंस्ट्रूमेंट बना, उस इंस्ट्रूमेंट को हम लोग कहते हैं स्पेक्ट्रोमीटर। और ये क्या करता है, कोई भी स्पेक्ट्रा को मेजर करने के लिए हम इसको यूज करते हैं। तो एक हमको लाइट सोर्स चाहिए, एक कॉलीमीटर चाहिए, एक प्रिज्म या ग्रेटिंग हो और एक डिटेक्टर हो, तो हमें जो मिलेगा उससे हम स्पेक्ट्रम का एनालिसिस कर पाएंगे, रिकॉर्ड कर पाएंगे। सो द लाइट सोर्स इमिट्स लाइट, लाइट सोर्स क्या करता है, लाइट इमिट करता है। और जो कॉलीमीटर है वो क्या करता है, ये इसमें या तो ये लेंस या मिरर लगा है जो इसको अलाइन करता है, ऐसे करे। सो देन पास थ्रू द प्रिज्म आर डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग, फिर या प्रिज्म या ग्रेटिंग में इसको पास करते हैं एंड डिस्पर्स लाइट इज देन फोकस्ड ऑन टू डिटेक्टर। डिटेक्टर्स कैसे हो सकते हैं, फोटोग्राफिक प्लेट हो सकता है, सीसीडी कैमरा हो सकता है या फोटो डायोड हो सकता है जिसपे वो डिस्पर्स लाइट गिरेगा और फिर उसको रिकॉर्ड करेगा। इंटेंसिटी रिकॉर्ड्स इंटेंसिटी ऑफ लाइट एट डिफरेंट वेवलेंथ प्रोड्यूसिंग ए स्पेक्ट्रम दैट कैन बी एनालाइज टू आइडेंटिफाई कंपोजिशन एंड स्ट्रक्चर ऑफ मटेरियल बीइंग स्टडीड। तो हमने प्रिज्म का बात किया, प्रिज्म में से बोला कि हमने ये डिस्पर्शन फिनोमेना या डिफ्रेक्शन फिनोमेना से हम स्पेक्ट्रम बना ले रहे हैं ग्रेटिंग या प्रिज्म यूज करके। फिर हम उसको पिछले स्लाइड में ये भी बात किए थे कि ये क्यों कर रहे हैं, हम क्या करते हैं कि कोई मटेरियल की प्रॉपर्टी कंपोजिशन और स्ट्रक्चर जानने के लिए हम उसका स्पेक्ट्रोस्कोपी करते हैं और ये सब स्पेक्ट्रम को रिकॉर्ड करना होगा। तो हमको जो इंस्ट्रूमेंट चाहिए वो होते हैं स्पेक्ट्रोमीटर, और एक स्पेक्ट्रोमीटर में एक लाइट सोर्स होता है, एक कॉलीमीटर होता है, प्रिज्म या डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग होती है और एक डिटेक्टर होता है जिससे हम पूरा उसको डिटेक्ट पूरा रिकॉर्ड करते हैं और जिस मटेरियल से की स्टडी हम करना चाहते हैं उसके बारे में जानते हैं। So we can conclude that prisms are crucial in spectroscopy for refracting and dispersing light to create spectra and provide valuable information about material being studied। और इनके बहुत सारे एप्लीकेशन है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में और एस्ट्रोनॉमी। सो हियर वी डिस्कस सम बेसिक, 3 बेसिक फिनोमेना हम लोगों ने लिया, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन एंड डिस्पर्शन। और फिर उसके बेस पे हमने कुछ इंस्ट्रूमेंट की बात की, लेंसेज, मिरर्स एंड प्रिज्म्स, एंड देन वी टॉक अबाउट सम इंस्ट्रूमेंट्स और उसकी क्या क्या इंपॉर्टेंस है। तो हम लोग बहुत ऑप्टिक्स के डिटेल प्रिंसिपल्स में नहीं जा रहे हैं, डिटेल्स लॉज को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, वी आवर फोकस इज ऑन बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स। सो वी आर टॉकिंग अबाउट ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, दीज इंस्ट्रूमेंट्स, दीज कंपोनेंट्स आर यूज इन डिफरेंट ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स टू स्टडी इन वेरियस फील्ड लाइक फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड एस्ट्रोनॉमी। ठीक है, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग ये देखते हैं कि प्रिज्म कितने तरह के होते हैं और इनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हो सकती हैं। तो कुछ बेसिक टाइप की बात करेंगे इन जनरल। अभी जब 12th तक हम लोग पढ़ते हैं तो हम एक प्रिज्म जानते हैं कि ट्रायंगुलर प्रिज्म होता है। कुछ और भी प्रिज्म होते हैं, अलग अलग जगह इनको यूज किया जा सकता है, किया जाता है, तो हम उनके बारे में भी थोड़ा बात करेंगे थोड़ा सा। सो देर आर सेवरल टाइप्स ऑफ प्रिज्म्स और इनका डिफरेंस कहाँ पे है, इनके शेप में, ये कुछ शेप कैसा है और विद और उसकी हिसाब से उसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है। तो सबसे पहले हम लोग बात करें ट्रेंगुलर प्रिज्म से, हो सकता है ये आपने देखा भी हो,
अगर आप अंडर ग्रेजुएशन कर रहे हैं, लैब में है, तो आपने वहां भी यूज किया होगा, और 10+2 में भी अगर आपने लैब किया है तो आपने यूज किया होगा। अनफॉर्चुनेटली एक बहुत जरूरी बात यह है कि हमारा जो सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है, जिस तरह के सिस्टम में हम लोग काम कर रहे हैं, यहाँ पे देखते हैं कि जो लैब वर्क है उसको उतना इम्पोर्टेंस नहीं देते लोग, जबकि फिजिक्स में या अक्सर साइंस में, जब तक आप एक्सपेरिमेंट्स में ठीक से समझ नहीं रहे, एक्सपेरिमेंट्स का आपको सही से एक्सपोजर नहीं है, तब तक आपको आपके अंदर कुछ कुछ कम रहता है, जो मतलब एक इंटीग्रल पार्ट है फिजिक्स एजुकेशन का। आई बिलीव इट शुड बी एटलीस्ट 50-50%, सो यू शुड हैव प्रॉपर एक्सेस टू लैब, और ठीक से लैब होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली हमारे जो एजुकेशन सिस्टम है, यहाँ पे बहुत सारे जगह लैब को लेके उतना सीरियसनेस नहीं है, और शायद इसका ही रिजल्ट होता है कि अगर आप पीएचडी लेवल पे लोगों से मिलें, बात करें, जो लोग रिसर्च करना चाहते हैं, अगर इंडिया में आप जनरल सर्वे करेंगे, बहुत अच्छे बुरे इंस्टीट्यूट्स ऐसा कुछ ना देखें, एक जनरल सब तरह के सारे कैटेगरी के लोगों को लें और स्टूडेंट्स का एक सर्वे करें, तो आप पाएंगे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो थ्योरेटिकल वर्क्स में ज्यादा इंटरेस्टेड है, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट को लेके उनके अंदर ज्यादा एंथुसियाज्म है, जबकि एक्सपेरिमेंट्स को लेके उनके अंदर उतनी अवेयरनेस नहीं है। इवन लैब में जब मैं बच्चों के साथ इंटरेक्ट करता हूँ, तो वहां पे ये भी पाते हैं कि बेसिक ग्राफ बनाना और किसी इंस्ट्रूमेंट का से प्रॉपर मेजरमेंट लेना, ये सब जो बेसिक स्किल्स हैं, जैसे फिजिक्स आप पढ़ना शुरू करो तो पहले ही यूनिट में आपको 11th 12th में आप यूनिट्स एंड मेजरमेंट ये सब आता है, तो जो लैब का प्रॉपर एक्सपोजर नहीं है, इसका लैक हमको आगे के जो एजुकेशन है, हायर एजुकेशन में भी उसका इफेक्ट दिखता है। सो आई थिंक वी नीड टू चेंज इट, वी नीड टू हैव एन वेल एस्टेब्लिश्ड लैब एट अ बेसिक लेवल एंड दैट इज फंक्शनिंग। मेनी प्लेसेस यू फाइंड दे हैव bought instruments because there were funds, but there is no, it is not functional, it is not open for students, or ye instrument pack karke rakhe hain, bas waise hi rakhe hain, unko dikhaya bhi nahi ja raha, unko karaya bhi nahi ja raha, to ye it is very buri sthiti hai, aisi sthiti badalni chahiye, aur ye science education mein jo experiment hai, it should be very crucial, aur ye lab ka jo exposure hai, ये बहुत सीरियस होना चाहिए। जो लोग ये इसके साथ कटौती कर रहे हैं, जो लोग भी उसके जगह पे रिस्पॉन्सिबल है, सो दे आर कमिटिंग ए क्राइम एक्चुअली। ये एजुकेशन, साइंस एजुकेशन विदाउट लैब, इट इज वेरी अनफॉर्चुनेट स्टेट। सो फंक्शनिंग लैब होनी चाहिए, ये सब इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में बेसिक आइडिया सबको होना चाहिए। तो खैर, ये सब हम लोग तो बहुत कुछ बदल नहीं सकते, लेकिन ये जो कोर्स हम लोग कर रहे हैं, इट इज द थिंग इन दैट डायरेक्शन कि हम लोग लैब की या एक्सपेरिमेंट्स के इन सब के को थोड़ा बेटर तरीके से समझ पाएं, और उसको आगे जब हम जो भी काम करते हैं वहां पे हम समझें कि इन सब की क्या इंपॉर्टेंस है। ठीक है, तो हम लोग बात कर रहे थे कि कितने तरह के प्रिज्म होते हैं, उनके जो अलग अलग शेप हैं, उनकी जो अलग अलग प्रॉपर्टीज हैं, उसके आधार पे उनमें अलग अलग नाम दिए गए हैं उनके। तो हम लोग सबसे कॉमन टाइप है ट्रायंगुलर प्रिज्म, यू कैन सी दिस पिक्चर, यहाँ पे आपको एक थोड़ा 3D व्यू जैसा मिल रहा है। तो ये जो पिक्चर है, इसमें कह रहा है कि ये वर्टेक्स है, जो कोने हैं ये वर्टेक्स हैं, ये एजेस हैं, और ये लेटरल फेस, एंड दिस इज बेस, दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक। तो ट्रायंगुलर प्रिज्म इज द सिंपलेस्ट टाइप ऑफ प्रिज्म, कंसिस्टिंग ऑफ अ ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन, इट हैज टू पैरेलल फेसेस नोन एज बेस एंड टॉप, विद द रिमेनिंग फोर फेसेस स्लोपिंग टुवर्ड्स ईच अदर। व्हेन द लाइट इंटर्स द ट्रायंगुलर प्रिज्म, इट अंडरगोज टू रिफ्लेक्शन, दो रिफ्लेक्शन होंगे, एंड इट डिस्पर्स इनटू इट्स कंपोनेंट कलर्स, द अमाउंट ऑफ डिस्पर्शन डिपेंड अपॉन एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड रिफ्लेक्टिव इंडेक्स ऑफ द प्रिज्म। ये हमने बेसिक बात की, ये प्रिज्म को लेके ही हम लोग सारी समझ रहे थे अभी तक, तो ये प्रिज्म वही बेसिक प्रिज्म हो गया। अब एक प्रिज्म दूसरा बता रहे हैं, पैरो प्रिज्म। ये पैरो प्रिज्म क्या होता है, तो कभी आपने वो देखा होगा दूरबीन,
दूरबीन जो होता है वहां पे ये प्रिज्म यूज होता है। तो इसमें दो लेंस हैं, एक जो आप आंख के पास देखते हैं और एक लेंस है जिसको ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं, जहां से ये बाहर से जो हम जो चीज देखना चाह रहे हैं उससे लाइट रेज आके पैरेलल यहाँ पे कहीं फोकस होती हैं, और पैरोप्रिज्म कुछ ऐसा काम करता है कि हम यहाँ पे उसको देख पाते हैं। ठीक है, थोड़ा हम लोग इसके बारे में पढ़ते हैं, पैरोप्रिज्म क्या है। ए पैरोप्रिज्म इज अ टाइप ऑफ रिफ्लेक्टिव प्रिज्म यूज्ड इन बायनोकुलर्स एंड अदर ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। इट कंसिस्ट ऑफ टू राइट एंगल प्रिज्म, दो राइट एंगल प्रिज्म अरेंज इन स्पेसिफिक ओरिएंटेशन रिफ्लेक्टिंग द लाइट पाथ बाई 180 डिग्री। ठीक है, ये एक बेसिक काम ये कर रहे हैं, यहां पे देख रहे हैं ये जो है ये काम ये प्रिज्म कर रहे हैं। द पैरोप्रिज्म कैन इन्वर्ट द इमेज एंड इंक्रीज द डिस्टेंस बिटवीन द ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस लेंसेज अलाउइंग फॉर मोर कॉम्पैक्ट डिजाइन, दिस इज हाउ इट इज यूजफुल। तो बायनोकुलर में ये वाले प्रिज्म यूज होते हैं, इनमें क्या है थोड़ा सा शेप का डिफरेंस है, और एक काम क्या करते हैं ये लाइट रेज को 180 डिग्री रिफ्लेक्ट करते हैं। ठीक है, सो आई थिंक यू गेट सम बेसिक आइडिया अबाउट दिस प्रिज्म। नाउ लेट अस लुक एट कुछ और, दो तरह के प्रिज्म बेसिक प्रिज्म है ये भी हम लोग बात करते हैं। अगर आपने फ्रेशनल बाई प्रिज्म का नाम सुना होगा तो वहां पे भी एक प्रिज्म होता है, वो भी कुछ काम करता है, इंटरफेरेंस के लिए हम लोग यूज करते हैं उसको। ये डॉ प्रिज्म ये क्या होता है, ये इसका पिक्चर है यहाँ पे। डॉ प्रिज्म इज टाइप ऑफ रिफ्लेक्टिव प्रिज्म यूज फॉर बीम स्टीयरिंग, बीम स्टीयरिंग के लिए या इमेज रोटेशन के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं। इट हैज यूनिक शेप विथ टू फेसेस एंगल्ड एट 45 डिग्री टू द बेस एंड पैरेलल टू ईच अदर। व्हेन लाइट इंटर टू द डॉ प्रिज्म इट इज रिफ्लेक्टेड ट्वाइस एंड रोटेटेड बाई ए फिक्स एंगल। ये क्या करते हैं, ये लाइट को डिस्पर्स नहीं करते हैं लेकिन इसकी डायरेक्शन और ओरिएंटेशन को चेंज करते हैं। दिस फॉर दिस दिस टॉप प्रिज्म इज यूज्ड। एक और टाइप का प्रिज्म यहां पे है, दैट इज एमईसी प्रिज्म। ये क्या होता है, दिस इज दैट प्रिज्म। दिस एमईसी प्रिज्म इज टाइप ऑफ रिफ्लेक्टिव प्रिज्म यूज्ड इन टेलीस्कोप, इसको टेलीस्कोप में यूज करते हैं और कुछ ऐसे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में भी यूज करते हैं। इट कंसिस्ट ऑफ थ्री रेक्टेंगुलर प्रिज्म अरेंज इन स्पेसिफिक ओरिएंटेशन रिफ्लेक्टिंग द लाइट पाथ बाय 90 डिग्री। एमईसी प्रिज्म कैन इन्वर्ट एंड रोटेट द इमेज एंड दे आर कॉमनली यूज इन स्पेक्ट्रोस्कोप्स एंड अदर डिवाइसेज वेयर प्रिसाइज इमेज ओरिएंटेशन इज रिक्वायर्ड। सो हियर वी टॉक्ड अबाउट प्रिज्म, और प्रिज्म क्या कर रहे हैं, यहाँ पे क्या क्या काम कर रहे हैं, कितने तरह तरह की प्रिज्म है, इनकी हमने बात की। बेहतर यह होता है कि ये सब चीजें आप लैब में देखें और उनके साथ कुछ एक्सपेरिमेंट्स करें, तब आप उनको बहुत बेहतर तरीके से रियलाइज कर सकते हैं। यहाँ हम लोग जब लेक्चर मोड में इसको पढ़ रहे हैं तो इनको थोड़ा देख सकते हैं, इसके बारे में समझ सकते हैं, और जब आप फ्यूचर में कभी भी इन सब चीजों को देखेंगे तो आपके देखने का नजरिया थोड़ा सा अलग होगा। दैट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कोर्स। और आज हम लोग यहीं पे रुकेंगे, हम लोगों ने लेंसेस की बात पिछले लेक्चर में की थी, आज हमने मिरर और प्रिज्म की बात की, स्पेक्ट्रोमीटर की बात की, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग टेलीस्कोप्स की बात करेंगे। टेलीस्कोप्स क्या होती हैं, कितने तरह की होती हैं, उनके क्या क्या मेरिट डिमेरिट्स हैं और क्या क्या काम के लिए टेलीस्कोप यूज होती हैं, वी विल टॉक इन नेक्स्ट लेक्चर। सो थैंक यू फॉर बीइंग हियर एंड We'll meet in the next lecture. Thank you so much.